तो हेलो गाइज, मैं हूं साहिल। तो गाइज आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और बहुत मज़ेदार होने वाली, क्योंकि आज की वीडियो में हम जो फ़ोन होता है, जो टेलीफोन होता है, जिस तरीके से हम एक मतलब यहाँ से वहाँ तक के लोग से बात कर सके, वो चीज़ हम बनाने वाले इस चीज़ से, जो कि हमारे पास है ग्लास, ये आइसक्रीम की कटोरी और ये चाय की कप। तो ये तीन चीज़ें हैं और ये तीन चीज़ों में से हम ये देखने वाले कि जो आवाज़ आती है कौन से चीज़ में ज़्यादा बेटर और अच्छी और क्लियर सुनाई देती है, और दोनों का जो सेम डिस्टेंस हम रखने वाले ये तीनों का भी, तो किस में क्लियर आवाज़ आएगी और कैसा बनाएंगे वो सब आज की वीडियो में हमारे को देखने मिलने वाला है। चलो देखते हैं अभी तीनों में से किसकी आवाज़ ज़्यादा आती है। अब इसको कैसा बनाते हैं, चलो वो देखते हैं। तो गाइस पहले तो हम क्या करते हैं, इस कोप की मदद से, कोप नहीं ये ग्लास की मदद से हम पहले तो बनाते। तो हमको बनाना क्या है, 2 ग्लास चाहिए। तो हम लेंगे माचिस की एक तिल्ली काटते हैं बाहर, 2 चाहिए वैसे तो 2 काटेंगे। तो हम एक ही चीज़ का मैं बना के दिखाऊंगा और ये बाद में बना कर रखूँगा और फिर बाद में आगे का वीडियो दिखाऊंगा। तो चलो, तो करना क्या है, तो ये जो इसमें ग्लास में बैठता है, पहले देखता हूँ एकदम, तो अच्छे से फिट बैठता है। तो ये क्या करना है, गांठ मार लेनी है यहाँ पर, एक अच्छे तरीके से मैं गांठ मार लेता हूँ यहाँ पर। तो गाइस यहाँ पर गांठ मार लिए। अब ये डालते हैं हम कोप के अंदर। यहाँ पे सुराख करना है, तो मैं पहले से सुराख करके रखा था। तो ये रस्सी के साथ हमने अंदर डाल दिया है और ये बीच में ले गए और यहाँ पर फिर इसको खींचेंगे। तो ये हो गई एक साइड और ऐसे हमको दूसरी साइड करनी है। तो इसकी जो हाइट है, हाइट मतलब इसकी जो लंबाई है वो कितनी लेने देखते। तो ये पकड़ और वो लीम के पेड़ तक चले जा। लीम? अरे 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 देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। तो गाइस ये देखो यहाँ पे रस्सी टूटी हुई निकली, पता नहीं था मेरे को, कोई बात नहीं। तो चलो दूसरी रस्सी बदलते हैं। दम से हाँ, दम से भूल गए। सुन इतना बेटे बात सुन। तो यहाँ से रस्सी को काटते हैं और जो हमारा दूसरा कप है उसमें डालते हैं। अब इसमें डालने के बाद में जो दूसरी तीली है उसको गांठ मारते हैं। तो ये बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरीके से ये 2 भी आप बनाते हैं। तो चलो ये 2 भी आप बनाते हैं। A few moments later. तो गाइस ये 3 कोप है, 1 2 3। तो ये 3 कोप है। ये 3 कोपों की जो लंबाई है, ये सब में ज़्यादा इस कोप की है, कोप यानी ग्लास। दूसरा इस कटोरी की उससे थोड़ा कम है और सब में छोटा ये है। तो चलो देखते हैं। ये देखो कहाँ तक है, यहाँ पर फिनिश, ये यहाँ पर फिनिश। तो ये देखो कहाँ तक है। जो गाइस इसकी लंबाई है वो है यहाँ तक, तो यहाँ पर वो उसकी लंबाई फिनिश होती है। दूसरी कप की लंबाई यहाँ पे ख़त्म होती है और जो तीसरा कप हमारा उसकी लंबाई है यहाँ तक में। तो इतना ज़्यादा डिस्टेंस है। यहाँ से देखो वो लंबाई कितनी, इधर आओ, यहाँ से देखो उसकी लंबाई कितनी है। वो जो आम का झाड़ है वहाँ तक इसकी दूरी है। तो एक बार जा वहाँ पर खड़ा रहो, वहाँ पे खड़ा रहो ग्लास का। तो उधर देखो, तो इतनी ज़्यादा इसकी लंबाई है। तो चलो अब हम बात करते हैं इस कप से। तो ये चलो मैं कप खींचता हूँ, खींच के पकड़, खींच, पीछे खींच। हाँ अभी देखो इसमें आवाज़ आती क्या, बोल हल्लू बोल। कैसा क्या मेरे में सुनाई नहीं दे, मेरे को ऐसा मत सुनाई दे, एकदम हल्लू बोल। हल्लू मेरे को सुनाई नहीं देना, यहाँ पर हल्लू बोल।
अरे आवाज काट कर बोल। मैं बोलूं? बोल रहे गाइस, इसमें आवाज आ रही है लेकिन ऐसा डबल आवाज आ रही है, वहाँ से भी आवाज आ रही है, यहाँ से भी आवाज आ रही है एकदम, मतलब ऐसा सिर्फ वहाँ उसको बोलना नहीं आ रहा। देख मैं कैसी बात करता हूँ वैसी बात कर, देख कान को पकड़। हेलो, आवाज आई? तो मेरी ऐसी आवाज आई क्या, सुनाई दी क्या तेरे को? मैं बोले वाला कोप में से बोले वाला सुनाई दिया, ऐसा बोले वाला सुनाई दिया क्या बिना कोप का? तो बंदा ये है थोड़ा। बोल। हाँ अब एकदम क्लियर आवाज आ रही है आपको, एक बार मैं सुनाता हूँ, बता इधर। जो हमारा बंदा है वो वहाँ पर ठहरा हुआ है और ये कप है यहाँ पर, तो यहाँ पर कैमरा डाल के मैं आवाज़ सुनाता हूँ। बोल। देखो किस तरीके से आवाज़ आ रही है। एक बार माइक नज़दीक रखता हूँ, एक बार माइक नज़दीक रखता हूँ इस तरीके से। एक मिनट, अब बोल। तो ये इसकी कुछ इस तरीके से आवाज़ आती है। इसको एक बार आप माइक में भी आपको एक बार सुना देता हूँ। तो गाइस आपको मेरी आवाज़ माइक में से अच्छी क्लियर सुनाई दे रही है। अब वो बंदा जोर से नहीं बोलेगा, सिर्फ इसमें आवाज़ सुनाई देगी, इस तरीके से बोलेगा। तो अब इसमें माइक में इसमें डालता हूँ और आप सुनो कैसी आवाज़ आती है। माइक डाल दिया इसमें, बोल। थोड़ा और कुछ तो ज़्यादा बोल, तंग कर, खींच इसको, पहला रस्सी को खींच। आप बोल। हल्लू बोल, हल्लू एकदम। और बोल, कुछ और कुछ बोल, दूसरा कुछ बोल, है क्या नहीं कुछ? खाना खाया ये वैसा कुछ बोल। तो गाइस इसकी कुछ आवाज़ जो है इस तरीके से आ रही है। तो चलो नेक्स्ट चीज़ अब हम चेक करते हैं। रख इसको नीचे। तो गाइस इसकी आवाज़ कुछ इस तरीके से आती है, एकदम क्लियर सुनाई देती है, डिस्टेंस भी काफ़ी ज़्यादा आपने अच्छे तरीके से सुना होगा। तो जो हमारा दूसरा कप है उससे ट्राई करते हैं, उसकी आवाज़ कितना क्लियर और कैसी सुनाई देती है। इसकी जो लंबाई है काफ़ी कम है, मतलब उससे आधी है, आधे से थोड़ी ज़्यादा है। तो यहाँ पर है वो कप, तो इससे बात करते हैं। चलो उठ जा, बोल। अरे कैमरे में ऐसी आवाज़ सुनाई देती है, एकदम हल्लू बोलने का। मेरे को आवाज़ सुना ऐसा नहीं दे, इसमें से सुनाई दे, तेरे मुंह से नहीं, ऐसा हल्लू बोल। आप बोल। हाँ तो गाइज अब इसमें भी क्लियर सुनाई दे रहा है। वो रख, एक बार अच्छे से बोल, एक बार वो छोड़ दे। अभी पहले इस बंदे की डिस्टेंस देखो, पहले से थोड़ा नज़दीक आ गए, कितना नज़दीक आ गए देखो। तो इतना नज़दीक आ गया, खींचना है इसको, खींच के पकड़। हाँ ऐसा पकड़। हाँ चल बोल दे आप। हाँ तो गाइज आवाज़ ठीक ठाक इसमें भी आ रही है, उससे थोड़ी अलग आ रही है आवाज़ इसमें। तो चलो इसमें जैसी आवाज़ आ रही है वो आपको सुनाता हूँ। बोल। तो ये कुछ इसमें से इसकी आवाज़ कुछ इस तरीके से सुनाई दे रही है। एक बार माइक भी लगा कर दिखाता हूँ आपको। हाँ आप कान को लगा, मैं बात करता। खाया मैंने खाना, आई क्या आवाज़? खाना खाया मैंने, आई? तो गाइस ये कुछ इस तरीके से, इसमें कुछ इस तरीके से आवाज़ सुनाई देती है। ये रखता हूँ नीचे, एक बार आपको ये भी माइक से सुनाता हूँ। तो ये भी माइक इसमें डालता हूँ और आप सुना आवाज़ कैसे आती है। बोल। कुछ इस तरीके से इसमें सुनाई देता है। तो चलो अगली चीज़ ट्राई करते हैं। अब ये छोड़ते हैं, तो चलो आगे की चीज़ ट्राई करते हैं। तो गाइस वहाँ से हम इधर आ चुके हैं अब। तो ये डिस्टेंस देखो यहाँ से कितना लंबा है वो कोप। तो यहाँ से ये बंदा देखो कितना नज़दीक है। तो यहाँ से एकदम उसको हल्लू बनना पड़ेगा, जिसकी उसकी जो आवाज़ है सिर्फ इसमें सुनाई दे, बाहर से मत सुनाई दे। तो इस तरीके से बोलना पड़ेगा। बात करो, आप पकड़, तू कान में पकड़, मैं बात करता। हेलो, आवाज़ आई? तो इस तरीके से स्लो बात करना पड़ता है, लेकिन उसको समझ में नहीं आ रहा, जोर से या ऐसा ही डायरेक्ट बोल रहा है, लेकिन इसमें से आवाज़ आ रही है। तो इसकी भी आवाज़ आपको एक बार सुना देता हूँ मैं। कैमरा बताओ। तो गाइस ये देखो यहाँ से वो कितना नज़दीक है। तो यहाँ से आप बात कर रहे थे, तो चलो बात कर दे। हेलो हेलो, कौन है भाई? तो चलो यहाँ से कुछ इस तरीके से आवाज़ आ रही है। तो गाइस अब माइक से आपको आवाज़ सुनाता हूँ। बोल। कौन है भाई? किसका नाम है? बोल। तो इस बंदे को बात करना नहीं आता है, तो पर जो भी है आवाज़ कुछ इस तरीके से आती है।
तो गाइस जो हमारा ये वीडियो है कुछ इस तरीके से वर्क करता है, और जो हमारे जो तीनों ग्लासेस है, तीनों ग्लासेस की लंबाई इसकी कम लेना पड़ा क्योंकि हमारे पास रस्सी ज़्यादा नहीं थी, लेकिन लंबाई ये दोनों की काफ़ी ज़्यादा थी। तो आवाज़ दोनों में से, तीनों में से सब में अच्छी क्लियर सुनाई देती है। तो आपको किस में ज़्यादा आवाज़ क्लियर सुनाई दी? 1 नंबर ग्लास वाला 1 नंबर, कप वाला 2 नंबर और ये चाय के कप वाला 3 नंबर। तो ये इसमें से आपको किस में ज़्यादा आवाज़ सुनाई दी? तो इनका ये ऐसा ही चलता रहता है। तो कुछ इस तरीके से किस में आपको आवाज़ ज़्यादा सुनाई दी ये बताओ मेरे को कमेंट में करके। तो चलो हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।